So good afternoon to all of you. The slide is visible to you. Yes, sir. And my sound is also clear. Yes, sir, clear. ठीक है. So today we will deal with the new chapter. As far as your timetable for the examination has been declared, and your examination of the LPM will be on probably on 2nd June. So only 3 chapters are left as per the course outline which I have matched, and in this is one of the most important chapter which we are going to deal this, right? One more chapter we will deal tomorrow, and one you have to see from the website of the NDVSU, right? That labor management that you have to read from the website of the NDVSU, and you, if you open it, on the left side you will find that the material. Study material, and in the study material, when you see the livestock production and management, you will see so many important topics in that. जो कि आपके पास notes नहीं हैं, तो उसमें से आप study कर सकते हैं. Today we will see the new chapter, raising the buffalo male calf for the meat production. What is the buffalo meat is known as buffon, and it is also known as a cara beef. So the buffon or the cara beef is quite popular in human diets of the buffalo rearing countries like India, Philippines, Israel, this Sri Lanka, and southeastern countries. जो भी हैं, वहाँ पर ये कारा beef. The second name of the buffon is कारा beef. Addition to the milk, mutton, chavian, egg, and fish, buffalo meat is also an excellent source of protein in the diet of the human beings. आगे इसमें बताया गया है कि ऐसा क्यों है. बफेलो मीट कंज्यूम करते हैं. इन बफेलो रेयरिंग द मेल काफ्स आर नॉट गिवन प्रॉपर केयर एंड पुअरली फेड राइट फ्रॉम इट्स बर्थ. क्या होता है कि बफेलो का, अगर आपको हमने काफ मैनेजमेंट पढ़ाया था, काफ मैनेजमेंट में ये बात बताई थी कि जो कोलेस्ट्रम है दैट शुड बी गिवन 1/10 ऑफ द बॉडी वेट, एंड द मिल्क फीडिंग इज ऑल्सो डन ऑन द बेसिस ऑफ 1/10 of the body weight in first month, then 1/15 of the body weight, then 1/20 of the body weight, and every month. So it comes about 3 liters per day. And if you see the cost of the milk, it is 50 rupees per liter. So if it is 50 rupees per liter, then the one calf per day costing about rupees per day and about 4,500 rupees per month. So this is a huge amount. Therefore, the farmer do not feed the male calf for their growth. So the male calves are generally deprived of milk after the colostrum feeding. Right? So because of this, their growth is very poor. What actually happens? The farmer wants to dispose of the male calf as soon as after weaning, as it is uneconomic to keep these animals. मैंने बताया कि feeding cost बहुत ज्यादा हो जाती है, जिसके कारण कि वो चाहते हैं कि इनसे मिल्क आप से कैसे गेट रेड ऑफ हुआ जाए. इसीलिए जो है अब नया ट्रेंड जो आया है वो ये आया है कि बफेलो मिल्क आपको रेयर किया जाए. आजकल पहले होता था कि छत्तीसगढ़ वगैरह जो एरिया है वहां पर मिल्क आप जो है या तो काटिंग के काम आते थे, बैलगाड़ी में जोते जाते थे, या एग्रीकल्चर में प्लोइंग के काम आते थे. परंतु उसके लिए हेल्दी एनिमल होना बहुत जरूरी है. वीक कमजोर जानवर कोई काम का नहीं है. तो ऐसे जानवर का उपयोग जो है मीट पर्पज से किया जाता था. अब मीट पर्पज से कौन से मेल काप आपको उपलब्ध होते हैं उनके बारे में जानकारी दी हुई है. Types of buffalo available for the meat production in India. Number 1, क्या होता है newborn males. आपके पास एक डेयरी है, इसका बहुत एक फंडा आपको छोटा सा प्रैक्टिकली बात बता रहे हैं. आपके पास 20 भैंस हैं और 20 भैंस से आपको जो है करीब करीब 10 बच्चे एक बार में प्राप्त हुए. तो लोग क्या करते हैं उसमें फीमेल काफ को ही रेयर करते हैं, मेल काफ को बचपन से ही डिस्कार्ड कर देते हैं. और ऐसे काफ का मीट जो है दैट इज नोन एज व्हील VEAL, the meat of the young buffalo calf is known as veal. ये ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन पूछा जाता है.
since killing by starvation and other means is a common practice at most of the urban and suburban buffalo dairy stalls, such calves may be procured in the first week of age for veal production. जनरली ये जो कमर्शियलाइजेशन है, व्यवसायीकरण है, उसमें क्या होता है कि जो बड़े डेयरी वाले होते हैं जिनके पास 50 और 100 जानवर होते हैं, उनके लिए 3 लीटर दूध स्पेयर करना प्रतिदिन बहुत महंगा सौदा होता है। तो क्या करते हैं, ऐसे काफ की तरह बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं, और ऐसे काफ जो हैं लोग खरीद लेते हैं और उनसे बचपन में ही 6 महीने के पहले ही जो मीट निकालने का काम करते हैं, दैट मीट इज नोन एज वील। तो एक तो बफेलो मेल काफ से बन जाता है मीट, अब दूसरा जो है रेसिडुअल मेल काफ्स। रेसिडुअल मेल काफ्स क्या होते हैं, दीज एनिमल्स आर मोस्टली अवेलेबल विद द फार्मर्स इन रूरल एरिया। अब शहरों में तो मैंने आपको बताया कि भाई जहाँ डेयरी वाले को अगर 50 भैंस हैं और 20 जानवर भी उसके अगर दूध में हैं तो तीन और उनके बच्चे हैं तो 20 या 60 लीटर दूध पर डे बच्चों को पिलाना उसके लिए इकोनॉमिकल नहीं रहता है। परंतु गांव में एक डम्बो रहता है, जानवरों के प्रति लगाव रहता है, तो वहां पर जानवर को पालते तो हैं पर सिर्फ दूध उतना ही देते हैं कि उससे मदर से दूध लेट डाउन लेने तक उसको रखते हैं। जो ही मदर को पास ले जाते हैं दूध छोड़ते हैं काफ को, वह जो है स्टार्ट करता है पीना और उसको अलग कर लेते हैं। अब इसमें आगे देखिए, इन रूरल एरियाज मेल बफेलो काफ्स आर नेग्लेक्टेड एनिमल्स बट फार्मर्स फीड दीज काफ्स। के बारे में यहां दिया हुआ है टू कीप द लाइफ, क्योंकि उनके मन में एक भावना होती है किसान के मन में फॉर स्टार्ट सकलिंग ऑफ देयर डैम, मां से दूध निकालने के लिए उनकी जरूरत होती है और एक उनको थोड़ा सा लगाव भी होता है क्योंकि उतने कमर्शियल वो नहीं होते हैं। फॉर स्टिमुलेटिंग द लेट डाउन ऑफ मिल्क, सच काफ्स ऑफ द पुअर कंडीशन आर अवेलेबल ऑफन वीनिंग एट 9 to 12 month ऑफ एज, और करीब करीब 9 महीने तक जानवर दूध देता है, तो 7-8 महीने तक जब तक जानवर दूध देता है तब तक तो वो उसको माँ के पास रखते हैं और उसके बाद 9 महीने से 12 महीने की उम्र में उनको बेच देते हैं। तो ऐसे काफ भी मीट पर्पज के लिए उपयोग होते हैं। दीज आर लार्जली पुअर एनिमल्स ऑफ एजी बॉडी वेट, नहीं बढ़ पाता है। However, they have been shown satisfactory growth on the feeding of adequate amount of nutritious feed. यदि पर हम उन जानवरों को, जैसे कि जानवरों को एक धारणा रहती है कि जो किसान होता है वो क्या करता है, 4 थन अगर जानवर के दूध देते हैं तो 3 थनों से तो दूध निकालता है पर 1 थन में उसको छोड़ देता है किसके लिए, बछड़े के लिए। परंतु जो ही बछड़े की एज बढ़ती है तो एज बढ़ती है तो दिन प्रतिदिन उसको दाने के उसको आना न्यूट्रिशन फूड की मात्रा ज़्यादा लगती है, 1 थन से उसके दूध की पूर्ति नहीं होती है। ऐसे जानवर को शुरू में 6 महीने तक काफ स्टार्टर और 6 महीने के बाद ग्रोथ राशन यदि हम सफिशियंट अमाउंट में दें तो हम देखेंगे कि उनका वजन भी 400 से 500 ग्राम पर डे बढ़ जाता है और लगभग 1 साल मतलब 360 दिन का होने पर ऐसे जानवर का वजन भी 150 से 180 किलो हो जाता है। तो इस गांव में जो है जानवर को सिर्फ इसलिए रखते हैं कि हमको इसको मारना नहीं है और इससे हमें जानवर को दूध निकालना है, इस पर्पज से वो उनको रेयर करते हैं। परंतु जब 1 साल के हो जाते हैं जानवर दूध देना बंद कर देता है तो वो क्या करते हैं, उसको मीट पर्पज से बेच देते हैं। स्टराइल फीमेल्स, ये भी एक और कारण है कि यदि आपके पास कोई जानवर है वो लगातार 2 साल से बच्चा नहीं दे रहा है तो ऐसा जानवर जो है माना जाता है इनफर्टाइल। तो आगे इसमें सुनिएगा, देयर इज ए लार्ज वेरिएशन इन द एज एंड बॉडी वेट ऑफ स्टराइल फीमेल, जो बच्चे नहीं देंगे ऐसी फीमेल की बहुत ज्यादा संख्या होती है। दीज मे बी स्टराइल हीफर्स, आप 5 से 7 साल तक का हीफर हो गया बच्चा नहीं दे रहा है, एज एट स्टराइल फीमेल आप और पहला दूसरा तीसरे ब्याथ के बाद भी बहुत दिनों तक गर्मी पे नहीं आ रहे हैं, ट्रीटमेंट कराने पर भी उनमें कोई सुधार नहीं आ रहा है। और ऐसे जानवर जिनके 3 लैक्टेशन 4 लैक्टेशन पूरे हो गए हैं उनको 7 से 10 वर्ष की उम्र तक तो वो पाल में फिर बेच देते हैं। दीज आर मोस्टली हेल्दी एनिमल्स एंड रेयरली नीड हाई लेवल ऑफ फीडिंग फॉर फिनिशिंग।
वो जानवर जो कि लगातार दूध दे रहा था परंतु किसी कारणों से गायनोकोलॉजिकल कारण के कारण हीट पर नहीं आ रहा है, बार बार हीट पर आ रहा है, ऐसे जानवर न्यूट्रिशनली हेल्दी होते हैं और उनसे अच्छी मात्रा में मीट प्राप्त होता है, ऐसे जानवर भी मार्केट में मीट पर्पज से बेचे जाते हैं। देन एज स्पेंड एनिमल्स, एज स्पेंड मीन्स बूढ़े जानवर जिन्हें 3, 4, या 5 लैक्टेशन दूध दे दिया है, वही बात इसमें कही है। दिस इंक्लूड द एजेड फीमेल्स अप 10 to 15 ईयर्स ऑफ एज आफ्टर मिल्क प्रोडक्शन और 5 to 7 लैक्टेशन। पहली बात हमने आपको बताया कि 4 साल में पहला बच्चा देता है, उसके बाद 15 महीने में एक बच्चे देते हैं। यदि 15 महीने में एक बच्चे दिए और 5-6 बच्चे वो दे चुका है जब बफेलो, तो 15 × 6 90 मंथ मतलब 8 साल, 8 साल और शुरू का 4 साल, ऐसे लगभग 12 से 15 साल की उम्र में जब जानवर बुढ़ा हो जाता है उसकी प्रोडक्शन की क्षमता कम हो जाती है तो उससे भी मीट पर्पस के लिए बेच दिया जाता है। एंड वर्किंग बफेलो रिटायर्ड जनरली एट अबाउट 15 ईयर्स ऑफ एज, द कंडीशन ऑफ दिस एनिमल्स इज जनरली पुअर विच कैन बी रीजनेबली इम्प्रूव्ड बाय फीडिंग एट हाई प्लान ऑफ फॉर 2 to 3 months बिफोर स्लॉटर करने के 2-3 महीने पहले भी यदि उन्हें अच्छा दाना खिला दिया जाए तो इन जानवरों की स्किन चमकदार हो जाती है, बॉडी में मीट हो जाता है, तो जो है मीट की मात्रा अच्छी मिल जाती है। अब अगर आपको बफन पर्पस से मेल कराए, जैसे हमने आपको बताया कि एक थन से ही दूध पिलाते हैं उससे पूर्ति नहीं होती है, अब आपको उसको रेयर करना है कि चलो भाई इसको बड़ा करें अपन, बाद में इसको मीट पर्पस से मार्केट में बेच देंगे, तो उसके लिए जो ड्राई मैटर रिक्वायरमेंट है, द मीन DMI रिक्वायरमेंट मैटर इनटेक में भी 80, 85 and 90 and 100 ग्राम पर केजी मेटाबॉलिक बॉडी वेट। ये मेटाबॉलिक बॉडी वेट क्या होता है जो आपको अगले सेमेस्टर में न्यूट्रिशन के कोर्स में पढ़ाया जाएगा, परंतु इनके मेटाबॉलिक बॉडी के हिसाब से 80, 85, 90 ग्राम पर केजी मेटाबॉलिक वेट बॉडी वेट्स के हिसाब से ड्राई मैटर उनको कंज्यूमशन होता है क्या पर 100 kg बॉडी वेट पर देते हैं विद दैट, जिससे कि उनका एवरेज डेली गेन 400 से 500 से 600 ग्राम तक प्रतिदिन उनकी वजन में वृद्धि का एवरेज होना चाहिए। दूसरा है एनर्जी रिक्वायरमेंट, मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट में वेरी विद द काइंड ऑफ फीड्स एंड यूज एंड इट हैज बीन फाउंड टू बी 28.31 and 34 ग्राम TDN आर 100, 115 and 125 kilocalorie ऑफ मेटाबॉलिक एनर्जी पर केजी मेटाबॉलिक बॉडी वेट। ये पर केजी मेटाबॉलिक बॉडी वेट मैंने आपको बताया जो एक फार्मूले से निकाला जाता है एनिमल के वेट के आधार पर, उसका एक फार्मूला लगा के मेटाबॉलिक बॉडी वेट से उसको जो है इतना एनर्जी देते हैं कि उसकी ग्रोथ 500 से 600 ग्राम पर डे आए। प्रोटीन रिक्वायरमेंट, द डाइट शुड कंटेन अबाउट 12% क्रूड प्रोटीन ऑन ड्राई मैटर बेसिस, इफ द डाइजेबिलिटी ऑफ द क्रूड प्रोटीन इज लेस देन 60% इट मे बी इन द इंक्रीज अकॉर्डिंगली। यदि मान लो CP की डाइजेस्टिबिलिटी कम आ रही है तो जो है CP को मात्रा हम दाने में बढ़ा देते हैं। मिनरल रिक्वायरमेंट, ऐसा जानवर जिसको हम बफन पर्पस से रेयर कर रहे हैं रिक्वायर्ड ऑन एवरेज 0.4% कैल्शियम, 0.3% फास्फोरस एंड 0.1% सोडियम एंड ड्राई मैटर ऑफ द डाइट शुड बी एडिक्वेटली एडेड, ठीक इतना इसमें कैल्शियम फास्फोरस और मिनरल होना चाहिए, इसके साथ ही साथ उसमें कुछ मात्रा में विटामिन भी दाने में लगाना चाहिए। इन द ट्रॉपिकल कंट्री, यदि अच्छा ट्रॉपिकल कंट्री में, जैसे अपनी कंट्री ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल दोनों में, ट्रॉपिकल कंट्री में यदि आपके पास 1 kilogram ग्रीन फॉडर है इट विल प्रोवाइड सफिशियंट अमाउंट ऑफ विटामिन ए रिक्वायरमेंट, सप्लीमेंटेशन ऑफ द अदर विटामिन जनरली नॉट रिक्वायर्ड अंडर नॉर्मल फीडिंग कंडीशन। यदि आप दाना पानी अच्छा करा रहे हैं तो ह्यूमन में बाकी विटामिन की सिंथेसिस अपने आप होती है, इसलिए अलग से विटामिन देने की आवश्यकता नहीं होती है।
फीडिंग ऑफ ग्रोइंग बफेलो मेल काफ फॉर मीट प्रोडक्शन। अब यहाँ पर हम आपको ये बता रहे हैं कि आपके पास क्या साधन है, जैसे खाली सूखा भूसा है, सूखा भूसा को आपको ट्रीटमेंट दे लेते हैं, फिर उसके बाद आपके पास हरा चारा है, फिर उसके बाद हरा चारा ऐसा है जो कि डाइक्रियल्डिनर बर्सिम लूसन जैसा है, तो इसमें कैसे कैसे फीडिंग कराएंगे इसके बारे में आगे की स्लाइडों में चर्चा की गई है। अब है स्टोबर बेस्ड फीडिंग सिस्टम, ए हायर परसेंटेज ऑफ द कंसेंट्रेट मिक्सचर, यदि खाली भूसे पर रख रहे हैं तो हायर परसेंटेज ऑफ कंसेंट्रेट मिक्सचर इज रिक्वायर्ड टू बी फेड व्हेन बेसल रफेज इज द डाइट और व्हीट भूसा का चाप्ड ज्वार एंड सिमिलर पुअर क्वालिटी फॉडर आर अवेलेबल और रीजनेबल एवरेज डेली गेन ऑफ 300 to 500 ग्राम, द डाइट शुड कंटेन अबाउट 60% कंसेंट्रेट मिक्सचर ऑफ एटलीस्ट 19% सीपी होना चाहिए ऑन ड्राई मैटर बेसिस एंड 65 to 70% टीडीएन होना चाहिए, 19% क्रूड प्रोटीन होना चाहिए, 19% क्रूड प्रोटीन और 65 to 70% टोटल डाइजेस्टेबल न्यूट्रिएंट होना चाहिए यदि खाली हम भूसे पर रख रहे हैं। ये स्मॉल अमाउंट ऑफ 1 to 2 kg per day ऑफ द ग्रीन फॉडर फ्रॉम एनी एडेबल सोर्स शुड बी फेड फॉर द सप्लाई ऑफ विटामिन ए, विटामिन ए की पूर्ति करने के लिए रंगीन हरा घास 1 to 2 kg जरूर कहीं ना कहीं से ही पूर्ति करना चाहिए। दूसरा है ग्रीन सीरियल फॉडर बेस्ड फीडिंग सिस्टम, सीरियल फॉडर यदि हम दे रहे हैं जैसे मक्का है, ज्वार है, बाजरा है, इनकी यदि हम चारा दे रहे हैं तो क्या करना है, सीरियल फॉडर लाइक मेज, ज्वार, बाजरा, ओट एंड ग्रासेस आर प्रेफरेबली फेड फ्रॉम हेड फॉर्मेशन टू दू स्टेज ऑफ ग्रोथ व्हेन पैलेटेबिलिटी और डाइजेस्टिबिलिटी ऑफ दीज फॉडर्स आर ऑप्टिमम, फ्लावरिंग स्टेज में जबकि इनकी पैलेटेबिलिटी और न्यूट्रिशन ज़्यादा होता है तो इनको खिलाना चाहिए हमें जानवर को। विद एडिक्वेट सीरियल फॉडर कंसनट्रेट रिक्वायरमेंट मे बी रिड्यूस टू 30 to 40% ऑफ द डेली डायमीटर इनटेक, इसमें जो है पर डे की ग्रोथ जो है तो 500 to 600 ग्राम पर डे होनी चाहिए, पर जनरली इतनी होती नहीं है, इतनी होती है कुछ 300 to 350 ग्राम। एक दलीय चारा जो होते हैं ज्वार, बाजरा, मक्का, इनसे इनकी इनकी घास चारा घास उगाई और दूसरे में दुई दलीय चारा, लेग्यूम बेस्ड फीडिंग सिस्टम, कॉमन लेग्यूमिनस पाउडर कल्टीवेटेड फॉर लाइव स्टॉक फीडिंग और लाइव स्टॉक की फीडिंग के लिए जनरली डाइकार्टिलेजनस सीड की पाउडर है वो है बर्सिम लूसन क्लस्टर्ड बीन काउपी एंड अदर लेग्यूम्स, ग्रीन मस्टर्ड, कैरेट, टर्निप एंड से फ्लावर आर ऑल्सो कंसिडर विद लेग्यूम्स डाइट ड्यू टू हाई प्रोटीन कंटेंट, इनको भी खिला सकते हैं आप कैरेट, टर्निप एंड सा फ्लावर को। सीपी कंटेंट इन द ग्रीन लेग्यूम इज नॉर्मली 16 to 22% सीपी होनी चाहिए ऑन ड्राई मैटर बेसिस, हेंस फॉर बैलेंसिंग द प्रोटीन इन द डाइट ए लो प्रोटीन कंसेंट्रेट, अब अगर इतना बढ़िया चारा है जिसमें 16 to 22% प्रोटीन है ड्राई मैटर बेसिस पर तो इसमें कंसनट्रेट कम प्रोटीन वाला भी दिया जा सकता है। कैल्शियम कंटेंट इज ऑल्सो हायर इन दीज प्लांट, ए कंसनट्रेट ऑफ द व्हीट ब्रांड अलोन और विद सीरियल ग्रेन्स, खाली चोकर और चुनी से भी काम चलाया जा सकता है दाने के रूप में, परंतु आप इसमें जो है एवरेज डेली गेन जो आना चाहिए वो 500 to 700 ग्राम पर डे का आना चाहिए। इस प्रकार के अगर हम लूसन, बरसीम, काउपी उगा के खिला रहे हैं तो जानवर को हम कम प्रोटीन वाला दाना भी दे सकते हैं। ग्रीन सीरियल फॉडर बेस्ड फीडिंग सिस्टम, सीरियल फॉडर लाइक मेज, ज्वार, बाजरा, ओट एंड ग्रासेस आर प्रेफरेबली फेड फ्रॉम हेड फॉर्मेशन टू डव स्टेज ऑफ ग्रोथ, मतलब फ्लावरिंग स्टेज के पहले हम मेज, ज्वार, बाजरा, ओट को खिला सकते हैं। व्हेन पैलेटेबिलिटी एंड डाइजेस्टिबिलिटी ऑफ द फॉडर आर ऑप्टिमम विद एडिक्वेट सीरियल फॉडर कंसेंट्रेट रिक्वायरमेंट में भी रिड्यूस टू 30 to 40% ऑफ द डेली डायमीटर इनटेक, इसमें भी एवरेज डेली गेन 500 to 600 ग्राम आना चाहिए परंतु आता नहीं है इसलिए 300 to 350 ग्राम पर्याप्त है। इस प्रकार इतने तरीकों से हम
एक मेल काफ को खाना खिला करके लगभग 4 से 5 साल में जब उसका वजन 250 से 300 किलो या 400 किलो तक हो जाता है तो उसको मार्केट में सेल कर देते हैं फॉर मीट पर्पस। ठीक, अब यहाँ आज आपको एक बात और बतानी, psu.org.com पर आप जाएंगे तो वहां पर आपको एक एक्सरसाइज और मिलेगी। वैसे आप चाहें तो मैं खोल के अभी बता सकता हूँ पर इट विल टेक टू मच टाइम। मैं ये कहना चाहता था जब आप ndbsu.org.com साइट खोलेंगे, ठीक है ना, तो उस समय जो है समय आपको क्या करना है, एक उसमें एक्सरसाइज दी हुई है लेबर मैनेजमेंट और एक है डे टू डे फार्म एक्टिविटीज एट द फार्म। तो मैंने आपको जो मैनुअल इसी व्हाट्सएप के थ्रू भेजा है उसको यदि आप डाउनलोड कर लेंगे तो व्हाट आर द डिफरेंट टाइप ऑफ एक्टिविटीज दैट गो फ्रॉम मॉर्निंग टू द इवनिंग, वो उसमें सब लिखी हुई है, उसको आप देख लीजिएगा। दूसरा जो है डे टू डे मैनेजमेंट में जैसे कि एक्सरसाइजिंग, डीवर्मिंग ऑफ द एनिमल, डीहॉर्निंग ऑफ द एनिमल, आइडेंटिफिकेशन ऑफ द एनिमल, ये जो है डे टू डे मैनेजमेंट जो है कब और कितनी एज पर करते हैं ये आपको अलग अलग चैप्टर में पढ़ा दिए गए हैं। परंतु यदि इनमें से कोई एग्जाम में पूछा जाता है तो आप लिखने में समर्थ हो, इसलिए जो मैनुअल आपका दिया हुआ है उसमें हमने ये दोनों एक्सरसाइज कवर की हैं। तीसरी चीज जो एक्सरसाइज के साथ हमने जोड़ी है वो है लेबर मैनेजमेंट। अब लेबर मैनेजमेंट के बारे में भी एनडीबीएसयू की वेबसाइट में डॉक्टर संदीप नानाभट्टी का एक लेक्चर है जो कि मऊ में प्रोफेसर हैं, वो आप देख लीजिएगा। उसमें बकायदे उन्होंने बताया है कि व्हाट इज लेबर, चाहे लेबर शारीरिक हो या मानसिक हो, जिस कार्य के लिए किसी भी चीज को मैं पैसे खर्च हो दैट इज लेबर। अब जब बात करते हैं हम डेयरी फार्म पे लेबर की तो डेयरी फार्म पे दो प्रकार के मैन लेबर होते हैं। एक तो होता है परमानेंट लेबर, उसमें आ जाते हैं मैनेजर और जो कार्य का निरीक्षण करते हैं वो वेटनरी डिपार्टमेंट में उनको बोलते हैं असिस्टेंट वेटनरी फील्ड ऑफिसर। तो वेटनरी डिपार्टमेंट में जो लोग डे टू डे डेयरी फार्म का वो करते हैं वो असिस्टेंट वेटनरी फील्ड ऑफिसर और रेगुलर लेबर होते हैं। दूसरे लेबर दो प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। एक तो होता है डेली वेजर लेबर, जैसे कि कुछ काम फार्म पर होते हैं जो कि प्रतिदिन होते हैं, जैसे गोबर का उठाना, सफाई करना, दुहाई करना, जानवरों की इलाज करना, जानवरों का एआई करना, इस काम के लिए जो दैनिक वेतन भोगी लगाए जाते हैं वो डेली वेजर कहलाते हैं। और ये डेली वेजर जो हैं यही डेयरी का मुख्य कार्य करते हैं। अब इन डेली वेजरों में दो प्रकार के भी काम लेबर होते हैं, एक होता है स्किल्ड, एक होता है अनस्किल्ड। अनस्किल्ड जो गोबर उठाना फेंकना, ठीक, और उसके बाद जो है शेड की सफाई करना, ठीक है, पर कुछ काम स्किल्ड होते हैं जो कि एक अनस्किल्ड लेबर होगा एक स्किल्ड लेबर होगा। कैसे, जैसे जानवरों का इलाज करना है, जानवरों का कृत्रिम गर्भाधान का काम कराना है, ठीक, दुहाई का काम है, ये काम जो करते हैं वो स्किल्ड लेबर कहलाते हैं। इसमें जो है अनस्किल्ड लेबर जो है इसकी तनख्वाह कम होती है, स्किल्ड लेबर की ज्यादा होती है, ठीक। दूसरा जो है टेम्परेरी लेबर जो है उसमें मैंने आपको बताया कि जो एक तो होता है जो साल भर काम करता है टेम्परेरी लेबर, एक होता है जैसे खेती के काम में, पाउडर प्रोडक्शन के काम में सीजनल लेबर लगता है क्या, या एग्रीकल्चर के काम में सीजनल लेबर लगता है, जब बोनी का समय होता है तब लगा लेते हैं जानवर, जब कटाई का समय होता है तब लगा लेते हैं जानवर। परंतु वेटनरी में ऐसा नहीं है, वेटनरी में एग्रीकल्चर में भी जो लेबर लगता है वो साल भर रेगुलर लगता है। और जैसे घास उगाने का काम है, आज घास उगाएंगे फिर उसमें से जो है वीड निकालेंगे, वीड निकालने के बाद फर्टिलाइजर डालेंगे, फर्टिलाइजर डालने के बाद एक निश्चित समय के पश्चात ग्रास की कटिंग करेंगे, इसमें साल भर लेबर लगता है। तो इसमें जो है स्किल्ड लेबर और
अनस्किल्ड लेबर, एक दो प्रकार से हुआ, दूसरा हुआ टेम्परेरी और परमानेंट। एक परमानेंट लेबर बहुत दिनों तक यदि गवर्नमेंट सेक्टर में आप काम करते रहें, कुछ दिनों के बाद गवर्नमेंट आपको स्थायी कर देती है। दोनों की तनख्वाह में थोड़ा बहुत अंतर होता है, ठीक। इस तरीके से अब इन लेबरों के लिए क्या क्या सुविधाएं होनी चाहिए फार्म पर, फार्म पर जो है एक तो सबसे महत्वपूर्ण सुविधाएं जो होनी चाहिए वो होना चाहिए फार्म पर, फार्म लेबर क्वार्टर जो है आपके फार्म के पास होना चाहिए, जिसमें कि डेयरी में जैसे कि एक काम होता है दुहाई करने का काम, दुहाई करने का काम प्रातःकाल 4 बजे शुरू होता है, और अगर लेबर आपका बहुत दूर रहेगा तो वह समय पर नहीं पहुंचेगा। अतः जो है लेबर को रेजिडेंशियल क्वार्टर जिसमें कि पानी और बिजली की सप्लाई हो वहीं पर उपलब्ध होना चाहिए फार्म के पास। दूसरा जो है लेबर के बच्चों को पढ़ने का एक सामाजिक दृष्टिकोण भी होता है, उनको पढ़ने लिखने के लिए अच्छे स्कूल और अच्छी जगह हो, इस बात को भी ध्यान रखना चाहिए कि उनको लिए अच्छी जगह हो। तीसरी महत्वपूर्ण बात है फार्म के बारे में कहा जाता है कि फार्म लेबर हो चाहे फार्म के लिए आ सकता है कि वस्तु हो वह समय पर उपलब्ध हो, मार्केट के पास में फार्म होना चाहिए। परंतु आजकल गवर्नमेंट जो है डेयरी फार्म वगैरह जो है शहर के अंदर नहीं खोलने देती है, तो उनके लिए जो है नियम बनाए जाते हैं कि जानवर जो है जो है शहरी सीमा से बाहर रखे जाए, परंतु ये भी देखा जाए कि उनके जो लेबर मजदूर है उनको जो डे टू डे आवश्यकताओं की जरूरत होती है वह आराम से उपलब्ध हो सके। इसी है लेबर जो है सबसे महत्वपूर्ण बात तो यही है कि क्वार्टर होना चाहिए, एजुकेशन और बिजली की सुविधा होनी चाहिए, ठीक। और भी कुछ पॉइंट हैं जो कि संदीप नानावटी सर के उसमें दिए हुए हैं, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा और मेरे मैनुअल से आप देख लीजिएगा डे टू डे ऑपरेशन सुबह से शाम तक क्या होता है। और दूसरा जो है आपको देखना है उसी नोट्स में NDBSU के की बहुत सारे आपके मतलब के उसमें चैप्टर मिल जाएंगे, एक वो देख लीजिएगा। और दूसरा एक वेबसाइट और है तनुवास, तमिलनाडु एनिमल साइंस यूनिवर्सिटी, तनुवास की भी वेबसाइट खोलेंगे तो आपको बहुत सारे चैप्टर आपके मतलब के मिल जाएंगे, जो कि वहाँ पर पुराने कोर्स आउटलाइन नंबर 112, 122 और 111 नंबर दिए हुए हैं, उनको भी आप खोल के देखेंगे तो मैंने आपको कोर्स आउटलाइन अटैच कर दी है, और उस कोर्स आउटलाइन के हिसाब से आप एक एक चैप्टर को तैयार करिएगा। जनरली ज़्यादातर आपको मेरे मैनुअल से काफ़ी कुछ सहायता आपको मिल जाएगी। इसमें जो मैनुअल के लास्ट में दिया हुआ है वो दिया है डिफरेंट कैटेगरी ऑफ द एनिमल की टर्मिनोलॉजी, कि यंग वन को क्या बोलते हैं, अडल्ट को क्या बोलते हैं, अडल्ट कैस्ट्रेटेड मेल को क्या बोलते हैं, फीमेल को क्या बोलते हैं, एक्ट ऑफ पार्चुरेशन को क्या बोलते हैं, ये सारी चीज़ें आपके एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती हैं। फिर उसके बाद डिफरेंस बिटवीन रिवर एंड स्वाम्प बफेलो दिया हुआ है वो देख लीजिएगा, डिफरेंस बिटवीन एक्जॉटिक एंड इंडिजिनस कैटल दिया हुआ है वो देख लीजिएगा, ठीक। एग्रोक्लाइमेटिक जोन के बारे में उसमें बताया हुआ है वो देख लीजिएगा। ये सारी चीज़ें आप जो है मैनुअल से, चैप्टर और बचा है जिसको मैं डील करूँगा वो मेरे ख्याल से है, कल बताऊँगा, मेरे को ध्यान नहीं आ रहा, मैंने तैयारी कर ली है उसकी क्या, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, कल लास्ट क्लास होगी, फिर आपका एग्जाम होगा। एग्जाम का पैटर्न जो है मैडम ने बता दिया है, आपको 40 नंबर का पेपर दिया जाएगा, इसमें 16 नंबर के ऑब्जेक्टिव होंगे, 24 नंबर के बड़े आंसर या छोटे आंसर लिखने के लिए कहा जाएगा। कापी आपको जो है तुरंत PDF बन के यहाँ पर एग्जामिनेशन के पास भेजना है या कोर्स टीचर के पास भेजना है, वो जांचेंगे, फिर उसके बाद कापी आपको बाई पोस्ट भी भेजना है। ये सब चीज़ें जो है राखी मैडम ने बताई होंगी, और भी डिटेल में कहीं कोई कंफ्यूजन हो एग्जाम के पहले फोन करके पूछ लीजिएगा। मीटिंग समाप्त करूं, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, अभी टाइम है आज पूछने के लिए, किसी को कोई दिक्कत हो तो पूछ सकता है। ओके, थैंक यू सर।